आज जहाँ पर हम एसी इंस्टॉल करने के लिए आए हैं, वहाँ पर कस्टमर का कहना था कि जितना कंपनी ने दिया है पाइप उतना पाइप में ही आपको एसी इंस्टॉल करना है, एक्स्ट्रा पाइप नहीं लगाना। इसका आउटडोर हम दीवार के जस्ट पीछे लगा नहीं सकते थे क्योंकि वह डेंजरस जगह था, तो इसका आउटडोर हम देखिए बालकनी में लगा दिए हैं और इसका अभी हम कनेक्शन कर रहे हैं। कनेक्शन करने के बाद दिखाते हैं आपको इंडोर में कि थोड़ा सा पाइप अगर जो अधिक रहता तो अच्छा दिखता। इसे काम तो सेम ही करेगा, ठंडा करेगा ही। देखिए जो पाइप है, देखिए अभी स्टार्ट है एसी, और यह देखिए पाइप थोड़ा सा दीवार में सट के जाता, अच्छा लगता। यहाँ पे हम व्हाइट सीमेंट मार के जाम कर दे रहे हैं इसको, और ये एसी हमारा स्टार्ट है, कूलिंग अच्छे तरीके से कर रहा है।